आज दिनांक 5 फरवरी 2025 को बरोरा क्षेत्र के गेस्ट हाउस में त्रिपक्षीय सुरक्षा समिति 2024 की बैठक का आयोजन किया गया। इस बैठक की अध्यक्षता श्री एन.पी. देवरी, डीएमएस, माइनिंग, ने की, जिसमें डीजीएमएस के अधिकारी श्री अनिल दास डीएमएस, माइनिंग, एम.डी. जावेद आलम डीडीएमएस, माइनिंग, डॉ. कौशिक सिंह गुप्ता डीडीएमएस, मैकेनिकल, श्री रुपेश सिंह मेहता डीडीएमएस, इलेक्ट्रिकल एवं श्री तेजावत नरेश डीडीएमएस, माइनिंग, सुरक्षा बोर्ड के नोडल इंचार्ज श्री आर के तिवारी, यूनियन प्रतिनिधि, बरोरा क्षेत्र सुरक्षा समिति के सदस्य एन पांडे, संजय चौबे, उमाकांत राय, देवनाथ चौहान, वहीं मैनेजमेंट की तरफ से श्री पीयूष किशोर महाप्रबंधक बरोरा क्षेत्र, श्री जी के मेहता एजीएम, ई एवं अन्य विभागाध्यक्ष एवं अधिकारी उपस्थित। बैठक की शुरुआत दीप प्रज्वलन से की गई। इसके बाद पीपीटी के जरिए बरोरा एरिया अंतर्गत खदानों में चल रहे सुरक्षा अभियानों के बारे में चर्चा की गई और पिछली बैठक के एटीआर की चर्चा की गई। इसके बाद खदानों में सुरक्षा स्तर को बढ़ाने के लिए कई महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा की गई। यूनियन प्रतिनिधियों और डीजीएमएस अधिकारियों ने विभिन्न महत्वपूर्ण सुझाव दिए, जो बरोरा क्षेत्र की खदानों में सुरक्षा के स्तर को सुदृढ़ करने में मदद करेंगे। इनमें से कुछ इस प्रकार है। श्री उमाकांत राय ने महीने में कम से कम एक बार हेल्थ चेकअप कैंप लगाने का सुझाव दिया, तो वहीं श्री एन पांडे ने आरबीएच पंप हाउस में पंप पानी के आने से वहां पर लगे बिजली के उपकरण से खतरा उत्पन्न होने की आशंका जताई एवं आरबीएच का छत जो कि जर्जर स्थिति में है, उसे ठीक कराने की बात रख। श्री देवनाथ चौहान ने आरएचबी में ऑर्थो विशेषज्ञ की कमी को बताए। श्री सूरजबली साव ने दामोदा कोलियरी में वॉकी टॉकी की कमी के कारण हो रही दिक्कत को बताया एवं ग्रेडर की निरंतर उपलब्धता को सुनिश्चित करने की मांग रखी। इस बैठक में डीजीएमएस के अधिकारी श्री तेजावत नरेश ब्लास्टिंग प्रैक्टिसेस में सुधार करने, एक्सप्लोसिव स्टोरेज, ट्रांसपोर्टिंग, हैंडलिंग एंड यूज के लिए ट्रेनिंग की व्यवस्था करने एवं पीडीएस दामोदा माइंस में उपलब्ध कराने का सुझाव दिए। वहीं श्री रुपेश सिंह मेहता ने एटीआर में नॉन कॉम्प्लायंस एटीआर को कैरी फॉरवर्ड किए जाने, दामोदा में पंप का एक्सेस राउट को ठीक करने, इलेक्ट्रिकल सेफ्टी ऑफिसर द्वारा हर 6 महीने में निरीक्षण करने का सुझाव दिए। डॉ. कौशिक सिंह गुप्ता ने सभी नियर मिस को रिकॉर्ड करने के लिए नियर मिस के बारे में बताने वाले को पुरस्कृत करने, सीआईएसएफ के अधिकारी को मीटिंग में रखने और उन्हें पीपीई देने की बात रखी और साथ ही 5 घंटे कार्य करने के बाद आधे घंटे का रेस्ट जैसे महत्वपूर्ण सुझाव दिए। एमडी जावेद आलम ने हर ब्लास्टिंग का पीपीवी मॉनिटर करने, अपना खुद का भी जियोफोन खरीदने एवं कॉन्ट्रैक्टर वर्कर का ट्रेनिंग भी डिपार्टमेंटल वर्कर की तरह ही देने का सुझाव दिया। वहीं श्री अनिल दास ने सेफ्टी में टेक्नोलॉजी का उपयोग करने, अनऑथराइज्ड एंट्री को रोकने के लिए आरएफआईडी जैसे टेक्नोलॉजी का प्रयोग करने एवं अल्कोहल मीटर को प्रैक्टिस में लाने को जरूरी माना और साथ ही जीएमएस एंड आर से आग्रह किया कि मैनपावर की कमी को पूरा किया जा। श्री एन.पी. देवरी जो कि बैठक के अध्यक्ष भी थे, उन्होंने बोला कि जब तक एलएमवी के लिए सेपरेट रोड नहीं बनता है, तब तक हाई इंटेंसिटी लाइट हर एलएमवी में एक्सपेरिमेंट बेसिस पर लगाया जाए एवं ट्रांसपोर्ट रूल बनाने और उसको लागू करने पर जोर दिए। महाप्रबंधक बरोरा क्षेत्र ने बैठक में शामिल सभी सदस्यों को आश्वासन दिया कि उनके द्वारा दिए गए सुझावों पर गंभीरता से विचार किया जाएगा और सुरक्षा मानकों को प्रभावी बनाने के लिए आवश्यक कदम उठाए जाएंगे और अगले त्रिपक्षीय सुरक्षा समिति की बैठक से पहले दिए गए सभी सुझावों पर अमल कर दिया जाएगा। बैठक का समापन सभी प्रतिभागियों के सहयोग और सकारात्मक योगदान के लिए श्री जी के मेहता द्वारा धन्यवाद ज्ञापन के साथ हुआ।